दोस्तों, सर्दियाँ शुरू हो गई है। इन दिनों हम अक्सर खांसी से ग्रसित हो जाते हैं। आज मैं आपको कुछ होम्योपैथी मेडिसिन के बारे में बताऊंगा जो आपको खांसी से राहत दिलाएगा। दोस्तों, आप ठंड से एकदम से खांसने लगे तो एकोनाइट 200 का 3 डोज सुबह, दोपहर और शाम में ले। और साथ में आपके गले में खराश महसूस हो जो आपको बार बार खांसने में मजबूर करे तो स्पोंजिया 200 या हेपरसल्फ 200 3 डोज 1 वीक तक सेवन करें, आपको आराम जरूर मिलेगा। दोस्तों, डिटेल में जानकारी के लिए मेरे लॉन्ग वीडियो को देखें। दोस्तों, मुझसे जुड़े रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।